हेलो फ्रेंड, वेलकम टू AKS वर्ल्ड न्यूज़ चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, रेलवे द्वारा आंसर की 11 को ही जारी कर दिया गया था, लेकिन आज कल ही इसका 12 तारीख को फिर से इसका न्यू लिंक जारी किया गया, जिसको कि आप देख सकते हैं। इसके आंसर की को देखने के लिए आप किसी भी जोन के रेलवे के वेबसाइट को खोल लें और उसके बाद आपके सामने मैं यहाँ RRB के भोपाल के ऑफिशियली वेबसाइट पे हूँ। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसका कुछ लिंक आपको इस तरह से नज़र आएगा और उसके बाद आपको यहाँ पर जो दिया गया है 11/1/2019, इसी के लिंक पर आपको क्लिक करना है। लिंक पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ जाएगा। आप किसी भी जोन के हों, किसी भी जोन पर जाकर आप इसको देख सकते हैं। आप अपना आंसर की और इसका कट ऑफ भी इसका आंसर की। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना यूज़र आईडी रजिस्ट्रेशन कार्ड नंबर डालना होगा और यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डालकर लॉगिन कर दें। मैं आपको एक स्टूडेंट का खोल कर दिखाता हूँ। जब रजिस्ट्रेशन कार्ड डेट ऑफ बर्थ डालकर आप चेक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। उसके बाद आपको ये जो क्लिक लिखा हुआ है, इस पर आपको हेयर लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। तो उसके बाद आपका आंसर की डाउनलोड हो जाएगा, आप देख सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आंसर की एक खोल कर रखा है, जिसको कि आप यहाँ पर इसको इस तरह से चेक कर सकते हैं। जैसे कि आपने यहाँ पर जो भी आपने ऑप्शन चूज किया होगा, चूज एन ऑप्शन आपका यहाँ पर दिया होगा जो आप एग्ज़ाम में चूज कर आए होंगे, और जो कि आंसर यहाँ पर दिया हुआ होगा। अगर आप जो चूज किए हैं अगर ग्रीन में सही है तो आपका आंसर सही है, वरना गलत है। जैसे कि ये चूज एन ऑप्शन 2 है, लेकिन आंसर टिक किया हुआ है फर्स्ट में, तो ये जिसका भी आंसर है वो आंसर गलत है। इस तरह से आप अपने पूरे आंसर की को चेक कर सकते हैं, मिला सकते हैं कितना आया। अगर आप जितना गलत किए होंगे उसके बाद आप अपना लास्ट में जोड़ने के बाद नेगेटिव मार्किंग को भी कट कर देख लें आपका कितना आंसर आया है। और उसके बाद जैसे कि ये यहाँ पे चूज एन ऑप्शन नहीं है, तो अगर आपने चूज़ नहीं किया है, कोई उस क्वेश्चन को टच नहीं किया है, तो यहाँ पर नहीं दिखाया जाएगा। उसके बाद आप ये भी उस तरह से आप अपने पूरे आंसर की को देख लें। उसके बाद आप ये भी देख सकते हैं, कुछ क्वेश्चन ऐसा है रेलवे के द्वारा कि जिसका आंसर ही नहीं दिया गया है। अगर आप चूज करके भी आए हैं, यहाँ पे चूज एन ऑप्शन 4 है, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है नोट फॉर दिस क्वेश्चन डिस्क्रिपेंसी इज फाउंड इज क्वेश्चन आंसर, सो दिस क्वेश्चन इज इग्नोर फॉर ऑल कैंडिडेट्स। मतलब कि ये क्वेश्चन जो जिस भी स्टूडेंट के जिस शिफ्ट में गया होगा वो सब क्वेश्चन को गलत कर दिया गया है। ऐसा सभी स्टूडेंटों अधिकतर स्टूडेंट के साथ हुआ है, जिसमें 5, 6, 7 क्वेश्चन गलत ही हुआ है, जिसमें कि इसके लिए आपको मिनिमम 5, ज़्यादा से ज़्यादा 10 नंबर तक भी आपको रेलवे की तरफ से जितना गलती हुआ है रेलवे की तरफ से आप सभी को दिया जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं, मैं क्वेश्चन नंबर और दिखाता हूँ। ये क्वेश्चन नंबर आप 30 भी देख लें, 30 में भी यही दिया गया है। यहाँ पे चूजन ऑप्शन 1 है, लेकिन रेलवे की तरफ से फिर वही दिया गया है, फॉर दिस क्वेश्चन डिस्पेंसी इज फाउंड इन क्वेश्चन आंसर, सो दिस क्वेश्चन इज इग्नोर फॉर ऑल कैंडिडेट। यानी ये सभी स्टूडेंटों के लिए कट कर दिया गया है, जिसमें आपको इसका नंबर रेलवे की तरफ से दिया जाएगा सभी स्टूडेंट को, जिस स्टूडेंट में ये क्वेश्चन जिस शिफ्ट में गया होगा। उसके बाद आप इसको पूरा टिक कर लें। अगर आपको इसमें किसी में प्रॉब्लम क्रिएट होता है तो अगर आपको लगता है कि रेलवे के द्वारा गलती किया गया है, तो आप इसके लिए 14 तारीख से लेके 19 जनवरी तक इसके लिए आप इसका आवेदन कर सकते हैं, कंप्लेन कर सकते हैं। कंप्लेन करने के लिए आपको 50 रुपये शुल्क देना होगा एक क्वेश्चन पर। अगर वो आपका क्वेश्चन सही रहा आपका आंसर, तो आपको 50 रुपये लौटा दिए जाएंगे, नहीं तो वो रेलवे के द्वारा रख लिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं, ये सब क्वेश्चन आंसर आप मिला लीजिएगा। उसके बाद अगर कट ऑफ की बात करें तो हर एक जोन का जो दिया गया है स्टूडेंट के हिसाब से, वहाँ पे अगर जनरल की बात करें तो मिनिमम आपको 2-4% आगे पीछे हो सकता है। मैं एक्यूरेट नहीं बता रहा हूँ, 55% आप मान कर चल सकते हैं। 55% से लेकर 58% तक में यही 1-2% आगे पीछे भी आपका ये हो सकता है। वहीं अगर ओबीसी की बात करें तो ये आपका 45% से लेकर 45% से 1-2%, 2-3% आगे पीछे भी हो सकता है। वहीं अगर आप SC ST का देखेंगे तो SC ST वाले का भी आपका लगभग 39% कट ऑफ जो आपका रहेगा, 39 से 1-2% आगे पीछे भी हो सकता है। इसमें लगभग यही आपका कट ऑफ रहने वाला है हर एक जोन के स्टूडेंट के
जो यहाँ पे आंसर की बहुत सारी का दिया गया है, कितने लोग नहीं देख पाए थे। अगर आपको ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह के एजुकेशनल वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। थैंक यू। अगर इससे संबंधित कोई और क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें।